ये मल्टी फंक्शन दिया गया है वॉल्यूम कंट्रोलिंग के लिए। इधर आपको जो वॉल्यूम 1, वॉल्यूम 2 एंड म्यूट एंड म्यूजिक्स के लिए दिया गया। इधर से आप वॉल्यूम कंट्रोल कर सकते हैं, जो भी आप म्यूज़िक चला रहे होंगे यूट्यूब में और टाइपिंग कर रहे होंगे तो इधर से आप म्यूट कर सकते हैं, कंट्रोल कर सकते हैं म्यूज़िक को, ठीक है, कीबोर्ड से ही। अब इसकी कीबोर्ड्स की जो रहती है नॉर्मली आपकी 104 रहेंगी कीबोर्ड्स की स्लिम कीबोर्ड से। इधर इसकी ब्रांडिंग दी गई है, कीबोर्ड अच्छा है टाइपिंग्स के लिए और बाकी आपकी ऑफिस वर्किंग के हिसाब से भी ठीक है। बाकी मैं गेमिंग के लिए सजेशन इसलिए नहीं बताऊंगा क्योंकि जो गेमिंग है वो आपकी कीबोर्ड्स मैकेनिकल टाइप की होना चाहिए उसकी कीबोर्ड्स की, जो आपके अच्छी रहती हैं। चलिए अब बैक साइड भी देख लेते हैं। तो बैक साइड इसकी कुछ नहीं, इसकी मैन्युफैक्चरिंग दी गई है। ओके, ECS करंट दिया गया है, करंट सर्किट्स इन दिस इज डिवाइस इन कंप्यूटर पार्ट्स इन ऑपरेशन इन सब्जेक्ट इन फॉलोइंग कंडीशंस, ठीक है, फॉलोइंग कंडीशन एंड मेड इन इंडिया है, जो कि आपका मेड इन इंडिया है। और